ये है स्पैरो। sparrow, ये है pigeon, पिगन। ये है माउस। mouse, ये है रैबिट। rabbit, ये है cat, कैट। और ये है dog, डॉग। अब ये है पिकॉक। peacock, turkey, ये है टर्की। ये है गोस। ये है चिकन। chicken, ये है ये है रोस्टर। जंगली मुर्गा। ये है sheep, सीप, भेड़। ये है गोट goat, यानी बकरी। donkey, ये है डंकी, गधा। ये है pig, पिग यानी भेड़। ये है horse, हॉर्स यानी घोड़ा। ये है cow, काऊ यानी गाय। ये है डक यानी बतख। duck. नई वीडियोस के लिए लाइक। थैंक यू फॉर मोर।